हेलो दोस्तों, मेरा नाम आसिफ है और आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि बाथरूम की हमने कंप्लीट पाइप फिटिंग कैसे करनी होती है। तो दोस्तों, वीडियो को आप लास्ट तक देखें, वीडियो में बने रहें। और हम किस तरीके से बाथरूम में फिटिंग करने वाले हैं और लाइन किस तरीके से क्रॉसिंग करने वाले हैं, ये हम आपको वीडियो में दिखाते हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था कि हम इसका पार्ट टू में हम आपको दिखाएंगे आगे की फ़िटिंग हमने कैसे करनी है। तो दोस्तों, हमने इसका पार्ट टू बना लिया है और देखिए हमने किस तरीके से बाथरूम में नल की फ़िटिंग हम करने वाले हैं और हमने लाइन किस तरीके से लाइन क्रॉस करी है। तो यहाँ पर देखिए हमने गर्म पानी के लिए और वाटर टैंक से लाइन और हमने ताज़े पानी के लिए तीनों लाइनों की हम फिटिंग कर रहे हैं बाथरूम में, यानी हमने तीनों पानी के नल देना है। तो दोस्तों, हमने इनकी जो नलों की दूरी होती है वो हमने 6 से 6.5 इंची तक दूरी रख सकते हैं। और इनकी जो हाइट होती है दोस्तों, वो हमने चौखट यानी फर्श लेवल से हम 40 से 42 इंची तक रख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आप बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें। देखिए किस तरीके से लाइन हमने क्रॉसिंग करके और फिटिंग कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए हमने ये एक नल का पॉन्ड बना दिया है और हम और आगे को नल के पॉन्ड बनाएंगे। तो किस तरीके से हमने फिटिंग करनी चाहिए ये हम आपको वीडियो में सब दिखाएंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, हमने ये यूपीवीसी की पाइप की फिटिंग कर रहे हैं और इसमें हमने जो सोल बैंड यूज़ किया है वो हमने सीपीवीसी का यूज़ किया है। तो दोस्तों, इसमें हमने सीपीवीसी पाइप भी यूज़ किया है क्योंकि हमारा ये गीज़र की लाइन है यानी गर्म पानी की। तो इसमें हमने सीपीवीसी पाइप यूज़ किया है, बाकी हमारा यूपीवीसी पाइप है, यानी ठंडे में हमने यूपीवीसी पाइप यूज़ किया है और गर्म में हमने सीपीवीसी पाइप यूज़ किया है। तो दोस्तों, वीडियो को आप लास्ट तक देखें और हमने किस तरीके से बाथरूम की फिटिंग करी है ये हम आपको सब दिखाएंगे और हमने किस तरीके से करनी चाहिए बाथरूम की। तो दोस्तों, यही हमने लाइन किस तरीके से क्रॉसिंग करी है ये हम आपको सब दिखाएंगे। तो वीडियो में आप बने रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। सही।